हेलो एवरीवन। तो आज हम बनाने जा रहे हैं आटे के मीठे चीले। इसके लिए ले लेंगे हम 1 कटोरी गेहूं का आटा, आधी कटोरी चीनी और 1 गिलास जितना पानी। सारा पानी एक साथ नहीं मिलाएंगे, धीरे धीरे करके मिलाएंगे। अब इसे तब तक मिलाते रहिए जब तक कि एक अच्छा घोल बनके तैयार ना हो जाए और इसमें सारी गुठलियाँ ख़त्म ना हो जाए। डाल देंगे इसमें 1 छोटी टेबल स्पून तेल और इसे अच्छे से मिला लीजिए। ले लेंगे तवा, उस पर डाल देंगे तेल या घी। अब इस पे डाल देंगे हम आटे का घोल और इसे पलटे से चलाते हुए अच्छी सी शेप दे देंगे। इसे दोनों तरफ से अच्छे से घी या तेल लगाते हुए सेकिए। बनके तैयार है आटे का मीठा चीला। खाइए और मज़े कीजिए।